We first meet Gulshan and Nasruddin at Delhi's Guru Tegh Bahadur Hospital. They have been coming here for 7 days in search of Gulshan's father, Anwar. They come from their village in Uttar Pradesh, which is 48 kilometers away. Gulshan tells us that Anwar was burnt alive at their house in Shiv Vihar, the epicenter of the Delhi riots. Anwar's body was charred beyond recognition. Just a single leg remains that had been severed from the body. So Gulshan and Nasruddin wait outside the mortuary from dawn to dusk, hoping for some news. 2-3 days तक हमें ऐसे चक्कर काटने में लग गया. अब हमारा सैंपल लिया गया है. कहते हैं कि हम बॉडी की क्या पहचान है आपके पास के ये आपके ही फादर हैं. कि पूरा शरीर जल चुका है. उनका सिर्फ एक टांग ही मिली है छोटी सी. We asked them if they'd like to go and see their home in Shiv Vihar, but they're too terrified to go, and they do not even have the money or the wherewithal to organize the transport. So 3 days later, we offer to drive them to Shiv Vihar and also promise them that they will be safe. We drive through the potholed, rain-soaked, narrow alleys of Shiv Vihar to look for Gulshan's home where her father had lived alone. Gulshan, just 25 years old, is the most stoic of the two. Nasruddin, her husband, who lost his eyesight in an accident, is visibly distraught. Shiv Vihar has been the most ravaged by the riots, and large parts of it look like a wasteland or a bombed-out war zone. As we reach the lane that will lead to Gulshan's father's home, Gulshan is suddenly scared. Will it really be safe? She asks. Gulshan and Nasruddin make their way tentatively and slowly through the once familiar lane they called home. Even from afar, we can clearly see the burnt remains of Anwar's home. Anwar earned a living by rearing cattle and also by renting out small wooden steel carts. As Gulshan and Nasruddin step into the house for the first time in days, the shock on their faces is visible. नीचे पड़े हैं सब. यार मेरे मालिक क्या करा. It is all gone. Everything is gone. The carts, the cattle, the kitchen pots, even the bed on which Anwar slept. Unspeakable tales of horror, tragedy and heartbreak emerge every single day in the aftermath of the Delhi riots. Gulshan and Nasruddin were too scared, too terrified to even come to their father's house. We drove them here, and even as they were stepping out of the car, the one thing that Gulshan said to us was, "Mujhe kuch ho to nahi jayega. Will something happen to us again?" For the last 7 days that we've been meeting them at hospital, Gulshan has been stoic. Her husband has been stoic. They've been brave and holding back their emotion. But when they stepped into what was Gulshan's house, her father's house, and saw everything burnt, remember her father had been burnt alive, she just couldn't hold back anymore. She and her husband finally allowed the floodgates of grief to burst open. All that the rioters have left intact in Anwar's house is one shoe. That and the single leg they did not burn alive. Gulshan, Nasruddin, hum Anwar sahab ke ghar wapas aaye hain jahan aapke father rehte the, jahan Anwar sahab ko jalaya gaya, zinda jalaya gaya, aur ye jo couple hain, aap inko pehle bhi mil chuke hain, ye bahut din se aspatal ke chakkar kaat rahe the. बॉडी को आइडेंटिफाई करने के चक्कर में डीएनए टेस्ट अभी चल रहे हैं और हम इनको लेके आए हैं यहाँ पर जहाँ इनके फादर रहते थे. शिव विहार में इनका घर है और आपने देखा कि सब कुछ गुलशन टूटा फूटा पड़ा है. गुलशन बहुत दिन बाद घर आए हैं. दिल टूट रहा होगा. बस बच्चे बच्चे बस किसके पास होंगे. हमारा तो आखिरी सहारा यही है. हिम्मत करो नसरुद्दीन भाई, हिम्मत करो. हम आपके साथ हैं. हम आपके साथ हैं. हम मदद करेंगे और देश के लोग आपकी मदद करेंगे. देश के लोग आपकी मदद करेंगे. बस चलो बस बस. गुलशन आपके फादर का घर है, आपका घर है. बोलो. मेरे पापा इन रेडियो को किराए पे देते थे और यहाँ 20 बकरी बच्चे बांधते थे यहाँ से वहाँ तक. यहाँ से यहाँ तक.
और अच्छा। इस घर में सामान रहता था उनका, अच्छा। बहुत सामान था, वो भी अब सब ऐसी है। तो मतलब यहाँ पर अगर आप पीछे दिखाएं तो रेड़ियाँ जो थी जो हमें दिख रही हैं वो आपके पापा इनको किराए पे देते थे, किराए पे देते पैसे कमाने के लिए। और अगर हम कैमरा को थोड़ा सा यहाँ पर वापस लाएं तो ठीक मेरे पीछे आप दिखा रही हैं कि यहाँ पर भेड़ बकरी रखते थे बकरी बच्चे और पैसा कमाने के लिए। और आप दोनों का सहारा भी, क्योंकि नसरुद्दीन को दिखता नहीं, एक्सीडेंट हो गया, उनकी आँख में जो एक रोशनी थी वो चली गई गुलशन, तो पापा ही आपका सहारा करते थे अनवर साहब। हाँ आप तो यहाँ रहते भी नहीं है ना? नहीं, नसरुद्दीन चलो बस ससुराल में रहती थी मैं, तो वहीं पे खर्चा पानी पैसे भी देते थे, नगद राशन पानी भी दे के आते थे। कभी हम लोग यहाँ आ जाते थे लेने के लिए। हम अभी पिछले 16 तारीख में ही आए, ये हादसा होने से कुछ दिन पहले। कब लास्ट हुई आपकी पापा से बात? उसी दिन 25 तारीख में हुई थी बात, सुबह 11 बजे। क्या बोला आपको उन्होंने? बस यही बोले थे कि बेटा यहाँ किसी की लड़ाई चल रही है। तब ये लड़ाई सिर्फ कोने में जो दुकान देखी होंगी मेन रोड पे, हाँ। जो जली हुई है थोड़ी थोड़ी, हाँ। वहाँ पर थी लड़ाई, पर मेरे पापा को ये नहीं पता था कि लड़ाई किस लिए हो रही है, क्यों हो रही है। हाँ। तो पापा यही थे, तभी बस बात करते करते फोन कट हो गया, तभी ये सब कुछ हुआ है। और पापा को क्यों ऐसे निशाना बनाया? मतलब इतना गुस्सा और दर्द होता है मुझे देख के। सिर्फ आप देख रहे कि यहाँ पे सिर्फ जो मोम डन है, सिर्फ मेरे पापा रहते थे, पिछली गली में मेरे चाचा रहते थे बस, जो पीछे गली है जिसका रास्ता इधर से भी है, मेन रोड से भी है और इधर से जाकर भी है। तो सिर्फ दो ही घर थे यहाँ और एक दुकान थी ये जहाँ तिजोरियाँ सेफ अलमारियाँ बनती थी बस। तो यही इन तीन जगहों पे ही ऐसा नुकसान हुआ है। और आपके दो बच्चे भी हैं? हाँ। क्या उम्र है आपके बच्चों की? 1 8 साल का 1 7 साल का है। अभी घर आके सब कुछ टूटा फूटा है? कुछ भी नहीं, पहली बारी घर आ रहे हैं ना हम, आपको लेके आ रहे हैं। हाँ। और पैसे की भी प्रॉब्लम है, आप तो लोग रोज गांव से आते हैं अस्पताल 7 दिन से, तो मैं आपको देख रही हूँ। हम लोग वहीं से आते जाते। कितना दूर है आपका गांव? यहाँ जिला हापुड़ में लगता है पिलक हुआ, वहीं से आते जाते 45 दिन। साहब आप कुछ बोलना चाहेंगे? मैम हमारा तो यही सहारा था बस, मुझे तो आंखों से देखता ना बेचारे, यही में हमारा खर्चा चलाते थे, अब कैसे करेंगे। मुझे अस्पताल भी लेकर जाकर ये हम अब किसके पास आ गए। क्या करें, कुछ कहना मुश्किल है। मुझे समझ भी नहीं आता कि मैं गुलशन और नसरुद्दीन को क्या कह सकती हूँ, मैं उनको क्या क्या बोल सकती हूँ जिससे उनके दिल का दर्द और आगे की जो आशंका है, यहाँ आते हुए भी उनको डर लगा कि कुछ हमारे साथ हो ना जाए। उनके फादर अनवर साहब को जलाया गया और वो भेड़ बकरी रखते थे अपनी बेटी और उनके हस्बैंड को हेल्प करने के लिए, उनके दो बच्चों को हेल्प करने के लिए। गरीबी बहुत थी इस परिवार में, नसरुद्दीन आंख से दिखता नहीं है और ये गुलशन है। हम पहले भी इनको अस्पताल से में मिले थे, हम इनको यहाँ लेके आए कि उनको बहुत डर लग रहा था अपने घर आने के लिए। और मैं यही कह सकती हूँ कि हम सबको शर्मिंदा होना चाहिए ये देख के कि दिल्ली के दंगों में क्या हुआ है, सबसे जो गरीब तबका है उसको चोट पहुँची है। बस बस बस, और इनके आंसुओं को मैं तो नहीं हटा सकती, लेकिन हम सबको मिल के हटाना पड़ेगा। हम सबको मिलकर We'll have to help them rebuild their lives, and I implore the government, I implore the Modi government and the Kejriwal government and the people of India to help this family rebuild their lives. As Gulshan and Nasruddin collapse in tears, their neighbors watch from a careful distance. This was a predominantly Hindu neighborhood. Anwar's was only one of two Muslim homes in the colony. None of the men or young boys say anything to Gulshan and Nasruddin at first. But then suddenly, one of them does speak up. Anwar was my friend, he says. This is Munnelal, also in the same small trade of street carts as Anwar was. Munnelal ji, aap paas mein rehte hain. Anwar bhai, jaise aap bhi redi ka kaam karte the. Aap ye choti Gulshan ko jante the? Haan ji, ko jante hain badhiya tarah se. To ye kisne kiya?
यहाँ नहीं जाने भाई, बाहर की जनता आई थी, ये नहीं पता, हम तो हमें जानकारी नहीं, हम तो मतलब पड़ोस वालों को जानते हैं और किसी को नहीं जानते। लोकल बंदे नहीं थे? नहीं लोकल नहीं, यहाँ यहाँ तो ये बंदे जो बैठे ना वे सारे भाग गए यहाँ से, एकदम गादा आया इधर उधर से और कोई पता ना चला भाई, ना हमारी चली ना किसी की चली। और अनवर भाई के साथ दोस्ती थी आपकी? हाँ जी, हम तो बैठते हैं जब जब तो आए यहाँ घूमने। तो आज जब आपने गुलशन बेटी को रोते हुए देखा, आपके दिल में क्या बीता? अरे हमारे भी आंसू रो रहे हैं भाई, हम भी रो रहे हैं, ये जैसे हमारी लाली है तैसी बिनगी लाली। हाँ तो अपने घर लेके जाएंगे अभी? हाँ, 10 मिनट बिठाएंगे ले जाएंगे। हाँ हाँ अभी ले जाएंगे, आपके लिए अपनी बेटी जैसी। हाँ, है बेटी हमारी है और अपनी मानते, हम तो यह बिदा देता है। हाँ, और हमारी लड़की को बिदा देता है। मुझे तो यहाँ 10 साल हो गए यहाँ, वो तो जीवन में का यहीं बीत गया सारा, आपके साथ उठता बैठता था। हाँ हम तो यहीं यहीं आपके लिए अपने लिए जैसे इसका दिल टूटा हुआ है, इसको आज आप क्या बोलेंगे? अरे भाई जाके तो भाई बहुत परेशानी, भगवान ही दूर करेगा भाई, जैसे करे तैसे तैसे और जाके तो भाई कोई है ना बाप ही जाके रखवा लेते हैं भाई बेचारे, यहाँ से भाई नाच पानी भेजते लाते जाते भाई अपने सारी। आज ये आई लड़की वैसे वो हमको नहीं मिल पाई बेचारी, और हम तो ये जाको हम देता है ना मालिक कुछ भाई, जैसे हमारी लड़की है जैसे ये लड़की है, अपनी बेटी जैसे समझते हैं गुलशन को, बेटी है भाई हमारी भी। मुन्नीलाल टेक्स गुलशन एंड नसरुद्दीन टू हिज हाउस फॉर अ कप ऑफ टी। व्हेन शी क्राइज आई फील माय ओन डॉटर इज क्राइंग, ही सेज टू अस। देयर मुन्नीलाल्स फैमिली एंड गुलशन एंड नसरुद्दीन हडल टुगेदर ऑन अ स्मॉल चारपाई। द वुमेन ऑफ द हाउस कम टू कंसोल गुलशन। Over hot cups of chai, some semblance of humanity seems restored, at least for a few minutes. But the other neighbors do not step inside. They continue to stand outside and look on. सुमन जी आपने देखा उस दिन क्या हुआ अनवर भाई जी के साथ? नहीं हमने जी कुछ नहीं देखा, हमने तो अपने गेट बंद करके अंदर थे जी। अच्छा, डर की वजह से। पर कोई ये लोकल बंदे हैं कि बाहर के? नहीं मुझे नहीं पता जी, मैं घर से बाहर जाती नहीं। अच्छा ये जो सब हुआ है दंगा फसाद, किसको दोष देते हैं आप? हम किसी को नहीं देते सब, ये तो सबका ही नुकसान है, अच्छा भी बुरा भी, गरीब है इसमें अमीर है, सबको ही नुकसान है, आदमी सब एक ही है, हिंदू या मुस्लिम, हिंदू हो या मुस्लिम, दर्द तो सबको हुआ, सबको दर्द हुआ है। तो कैसे अब ये जो कॉलोनीज हैं लोगों की जो छोटे दर्द दिल में दर्द हैं कैसे ठीक होगा? अब ये तो नहीं बसा सकती मैं, कैसे होगा, ये तो सब मिल के सरकार करवा सकती है, जो सरकार बैठी हुई है उनको सोचना चाहिए कि जब हम इतने ऊंचे वो हैदा लेकर बैठे हैं तो ये पब्लिक को क्यों नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो इतना नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए चाहे हिंदू हो या मुस्लिम। गुलशन एंड नसरुद्दीन स्टिल डू नॉट नो वेयर टू गो नेक्स्ट और व्हाट टू डू नेक्स्ट। ईच ट्रिप फ्रॉम द विलेज कैन कॉस्ट देम एज मच एज 1,000 रुपीज एंड दे हैव नो सोर्स ऑफ इनकम एट ऑल। ऑल्सो ऑल द आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स दैट दे नाउ नीड हैव बीन बर्नड विद अनवर्स हाउस। We now take them to the neighboring police station. Here we discover that even the file to get a DNA test done on Anwar's leg has not been forwarded to the required authorities yet. Why do you bring your husband with you when he cannot see? They ask Gulshan. We try to explain that she comes alone from very far away and they support each other. But Gulshan and Nasruddin's heartbreak, loss and desolation must now contend with this bureaucratic maze. With Prashanti Tyagi, Barkhadat for Mojo.